दोस्तों, हम सभी को कभी कभी सोकर उठने के बाद छींकें आती हैं, लेकिन हमने कभी ध्यान नहीं दिया, कभी इसके बारे में सोचा भी नहीं। असल में हमारी नाक में एक नॉन एलर्जिक वैसोमोटर राइनाइटिस इन्फ्लेमेशन होता है, जो कि बॉडी का टेम्परेचर चेंज होने पर एक्टिव हो जाता है। और क्योंकि हम जब सोकर उठते हैं तब हमारी बॉडी का और एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर अलग अलग होता है, इसीलिए ये जो इन्फ्लेमेशन है वो एक्टिव हो जाता है और हमें तभी छींकें आती हैं और म्यूकस का ड्रेनेज भी होने लगता है।